والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم بعثت معلما أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم علماء کرام جو مختلف اطراف سے آئے ہوئے ہیں اسی طرح سے باہر سے آنے والے ہمارے مہمان اور یہ جلسے میں شرکت کرنے والے تمام بھائی ماں بہنیں بچیاں علاقے کا یہ معروف اور مشہور بچیوں کا مدرسہ ہے میری حاضری کئی بار یہاں پر ہو چکی ہے نظم و نسق بھی دیکھا ہے آج کے اس دور میں لڑکوں کے مدارس تو ہیں لیکن لڑکیوں کے مدارس کی ضرورت اور زیادہ ہے قرآن پاک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت یعنی آپ کو دنیا میں کیوں بھیجا اس کا مقصد قرآن میں بتایا ہے اسی کے ساتھ ساتھ پھر اس امت کی ذمہ داری بلکہ کہا جائے کہ جس طرح نبی مبعوث ہوتے ہیں امت بھی مبعوث ہوتی ہے قرآن پاک کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی یہ مختلف پاروں میں مختلف الفاظ کے ساتھ آئی ہے جو تقریباً چار جگہ ہے اس کا ترجمہ مفہوم یہ ہے وہ ذات اللہ جس نے پیغمبر کو ان لوگوں میں پہنچایا جو پڑھے لکھے نہیں ہیں اور اس کا مقصد بتایا یتلو علیہم آیاتہ پیغمبر کا سب سے بڑا کام یہ ہوتا ہے کہ جو کتاب قرآن پاک ہے جو انسانوں کی زندگی کا ایک دستور ہے مکمل قانون ہے زندگی گزارنے کا بہترین طریقہ ہے الفاظ کے ساتھ تلاوت کی جائے یتلو علیہم آیاتی ہے پہلا کام پیغمبر کا تلاوت قرآن پھر فرمایا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابُ وَالْحِكْمَةُ وَيُزَكِّيهِمْ پھر فرمایا کہ ان کو تعلیم دی جائے سنت کی وہ ارشادات جو پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہیں وہ احادیث کہلاتی ہے وہ تعلیم حکمت ہے پھر فرمائے وَيُزَكِّيهِمْ ان کو آداب زندگی ان کا تزکیہ کیا جائے ان کے دلوں کو پاک کیا جائے وہ یا ایک نبی کی زندگی کا مقصد دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ جو نمائندے وہ اللہ کے بن کر آئے ہیں وہ گویا دنیا کے اندر اپنی پوری بات کو پھیلائیں ایک بات اور میں کہتا چلوں نبی جو ہے سیلیکٹڈ ہوتا ہے الیکٹڈ نہیں ہوتا ہے جس طرح ہم دنیا میں کسی کو چنتے ہیں تو انتخاب کرواتے ہیں الیکشن کرواتے بھئی کون جیتا ہے اسی لیے اس میں کبھی کوئی طاقت کی بنیاد پر جیت جاتا ہے کبھی کوئی مال کی بنیاد پر جیت جاتا ہے چاہے وہ اہل ہو کہ نہ اہل اس کا کوئی تعلق نہیں ہے الیکشن میں سر گنے جاتے ہیں الیکشن میں سر گنے جاتے ہیں کدھر زیادہ ووٹ ہے وہ اہل ہو کہ نہ اہل ہو وہ اس کی صلاحیت رکھتا ہے کہ نہیں ہے اس میں ایبیلیٹی ہے یا نہیں ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے لیکن نبی میں ایسا انتخاب نہیں ہوتا ہے نبی کا وقت چونا جاتا ہے
उनका जो है सिलेक्शन होता है, नबी सिलेक्टेड होता है, इलेक्टेड नहीं होता है, नबी को चुना जाता है। अल्लाह आलम हैसु यजअलु रिसालता, अल्लाह ही जानता है कि किसको नबी बना जाएगा, कोई रिसालत का हकदार होता है। वहां माल दौलत नहीं देखा जाता है, ये तो यतीम है, अभी इंतखाब हो गया है, अभी तो दुनिया में पैदा भी नहीं हुए हैं। कुन तो नबी आदम वीन, आदम अभी तो मिट्टी के अंदर ही हैं, मतलब अभी उनका पुतला या उनका खाका तैयार किया जा रहा है, उनका मादा तैयार किया जा रहा है, और मैं नबी बन चुका हूं। निगाह इश्को मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, निगाह इश्को मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, इंतखाब पहले हो चुका है। तो अल्लाह ताला ने नबियों का इंतखाब करते हैं। आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए, इसलिए नबी जो है सिलेक्टेड होता है। नबी अल्लाह का कासिद होता है, नबी अल्लाह का एलची होता है, वो एम्बेसडर होता है, वो मैसेंजर होता है, जिसे हम दुनिया के अंदर, हमारे मुल्कों के अंदर भी, बाहर के मुल्कों के अंदर भी वजीर खारजा होते हैं, फॉरेन के मिनिस्टर होते हैं, उनका एजाज किया जाता है, उनका इकराम किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये हमारे मुल्कों के सफीर हैं, ये हुकूमत के कासिद हैं, ये हुकूमत के एलची हैं, हुकूमत के नुमाइंदे हैं, हुकूमत के दूत हैं, उनकी इज्जत की जाती है, उनकी तोहिन पूरे मुल्क की तोहिन, उनकी बेइज्जती पूरे मुल्क की बेइज्जती, उनका कत्ल गया पूरे मुल्क का कत्ल होता है, उसका इंतकाम लिया जाता है। तो ये पैगंबर भी आम नहीं है, भेजे गए, ये खुदा के कासिद हैं, इनकी तोहिन पूरे मजहब की तोहिन है, इनसे दुश्मनी पूरी इंसानियत के साथ दुश्मनी है, इनके बेइज्जती पूरी दुनिया की बेइज्जती है। ऊपर वाला कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता, जब हमारी हुकूमतें बर्दाश्त नहीं कर सकती है तो कोई मुसलमान को, बल्कि इंसानियत बर्दाश्त नहीं कर सकती किसी नबी की तोहिन को। ये जुर्म है, ये अखलाकी जुर्म है, ये कानूनी जुर्म है। वो तो बेगैरत हुकूमतें हैं जो टस मस नहीं होती है, वरना अगर अकल होती, उनमें समझ होती, इंसानियत होती तो वो इसका एक्शन लेते, इसका एक्शन लेते वो। लेकिन बेगैरती की हद हो गई है, जिनके दिल मुर्दे हो चुके हैं उनको कोई एहसास नहीं इस बात का। जब हम अपनी दुनिया के अंदर हमारे एलची को, हमारे नुमाइंदे को हुकूमत बर्दाश्त नहीं कर सकती है तो रब्बुल आलमीन बर्दाश्त नहीं कर सकता। यही वजह है कि गुस्ताख रसूल की जो सजा है वो आप जानते हैं, जो अशार पढ़े गए थे वो आपके सामने है। एक बात जहन में आ गई थी, इसलिए मैंने आपके सामने वो बात रखी कि हम क्या पूरी इंसानियत ही बर्दाश्त नहीं कर सकती अपने नुमाइंदे की तोहिन को। अगर हम किसी को पहुंचाएंगे हमारा नुमाइंदा ही है, तो खालिक कायनात का नुमाइंदा है, रब्बुल आलमीन के नुमाइंदे हैं, वो सिर्फ इंसानियत के लिए आते हैं, अपने लिए नहीं आते। वो तकलीफ उठा के लोगों की राहत की दुआएं करते हैं, वो लोगों को जो है राहत पहुंचाने वाले आए, यही वजह है कि दुनिया में आए। बहुत पाए मुझे पाक मुकर बनकर, नहीं आए कोई मगर को रहमत आलम बनकर। आपकी तालीमात रहमत, आपकी जात रहमत, आप इंसानियत के लिए कूदते थे, रोते थे, बिलकते थे, रात को इस बात की गवाही देते कि अशहदु अल्लाह, मैं गवाही देता हूं इस बात की सारे बंदे अल्लाह की मखलूक हैं। तो ये है पैगंबर अलैहिस्सलाम का मुख्तसर तारुफ, जिनकी शाखें हम और आप चला रहे हैं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसलिए तशरीफ लाए थे कि एक तरफ कुरान की तालीम हो, एक तरफ अहदीस की तालीम हो, एक तरफ इंसान इंसानियत की तालीम दी जाए, उसको जो है ईसार कुर्बानी की तालीम दी जाए, उसके दिल को जो है कहना चाहिए कि अल्लाह की रब्बुल आलमीन की मोहब्बत से जो है लबरेज कर दिया जाए। ये मदारिस उसी की शाखें हैं, ये खानकाहें उसी की शाखें हैं, ये दावती काम उसी की शाखें हैं। लिहाजा दावत तबलीग का काम भी नबी का काम है, दीन मदारिस की तालीम का काम भी नबी का काम है, ये सब एक ही काम है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। लिहाजा ये तफरीक दुरुस्त नहीं है। हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम, बल्कि इस उम्मत की खसूसियत ये भी है, शाह वली मुहद्दिस दहलवी ने अपनी किताब में लिखा है
ये उम्मत बेसत मकरूना है इसकी, यानी इसकी भी बेसत हुई है। चुनांचे कुरान पाक में भी जो है और अहदीस में भी आया, इन्नकुम बुइस्तु मुयस्सिरीन वलंतु बसु मुअस्सिरीन, तुम्हें दुनिया में इसलिए भेजा गया है तुम लोगों के लिए आसानियां पैदा करो, तुम लोगों के लिए दुश्वारियां पैदा मत करो। ये उम्मत भी गोया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोया एक तरह से वो उम्मत है जो उम्मत मबऊसा कहलाती है, बेसत मकरूना इसके साथ खास है। यही वजह है कि सहाबी जो है रुस्तम के दरबार में जब जाते हैं, जब वो रुस्तम के दरबार में जाते हैं तो वो अपना तारुफ कराते हैं, मल्लजी जाबिकुम, वो रुस्तम जिसकी मिसाल मशहूर है ताकत में, वो रुस्तम जिसकी मिसाल मशहूर है फौज के अंदर, रुस्तम अपने जमाने का रुस्तम, ये ईरान का सिपे सलार था। इसने साहबी को बुलवाया, मल्लजी जाबिकुम, तुम यहाँ क्यों आए हो अरब के लोग? उन्होंने क्या कहा, वो दुनिया की रौनक से, बादशाहों की बादशाहत के दरबार से, वहां की चमक दमक से उनकी आंखें खीरा नहीं हुई, वो ईमान से लबरेज थे, उनके दिल ईमान से जो है मुजय्यन थे। उन्होंने क्या कहा, अल्लाहु तआसना, लफ्ज बेसत का इस्तेमाल किया है, वो लफ्ज जो नबियों के लिए इस्तेमाल होता है, उन्होंने अपने उस उम्मत के लिए पूरी उम्मत की नुमाइंदगी की, अल्लाहु तआसना, हम आए नहीं है, अल्लाह ने भेजा है, अल्लाह ने भेजा है, लिनुखरिजा मिन इबादतिल इबाद इला इबादतिल्लाह वहदा, हम दुनिया में इसलिए आए हैं लोगों को लोगों की गुलामी से निकालकर एक अल्लाह की गुलामी की तरफ निकालने के लिए आए, लोगों को बंदगी की जो है लोगों की बंदगी से निकाल के एक अल्लाह की बंदगी की तरफ हम दुनिया में आए हैं। और मिजीक की दुनिया इला साथीहा, ये दुनिया की तंगी, ये दुनिया की परेशानी, ये दुनिया का जुल्म सितम से निकालकर हम इस्लाम की वसअत की तरफ, हम इस्लाम की कुशादगी तरफ तुमको लेकर आए हैं। और फरमाया व मिन ज़ीक व मिन दौल अदियान इला अदलिल इस्लाम, जुल्म मज़हब के जुल्म सितम से निकालकर इस्लाम के अदल व इंसाफ की तरफ निकाल कर आए। फरमाया कि जब दुनिया में जुल्म ज्यादती होगी, इंसाफ उठ जाएगा, तो फिर कयामत का इंतजार करो। अदल फारूकी बड़ा मशहूर है, मुसलमानों ने इंसाफ किया है, हमारी हुकूमतों ने इंसाफ किया है। उमर फारूक के जमाने में जलजला आया, पहाड़ पे चढ़ के कोड़ा मारा और कहा, बता कि तेरी जमीन पे इंसाफ नहीं हो रहा है, वो जलजला थम गया। ऐसे वाकयात हमारी तारीख भरी हुई है। लिहाजा कुरान पाक की वो आयत जो मैंने आपके सामने तिलावत की, हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन मिन्हुम, उसमें उम्मत मोहम्मद सलाम की जिम्मेदारी भी मालूम होती है, इसलिए कि ये उम्मत अपने नबी की गोया उनकी पैरवी करने वाली है, उनके पीछे चलने वाली है। नक्श कदम नबी के हैं, जन्नत के रास्ते अल्लाह से मिलाते हैं सुन्नत के रास्ते, अल्लाह से मिलाते हैं सुन्नत के रास्ते। इसलिए ये मदारिस आज के इस दौर में बड़ी कीमती चीजें हैं, ये हुजूर के ही अमल को अंजाम दे रही हैं, इसकी तालीम तरबियत से ही इंसान इंसान बनता है। लिहाजा ये मदारिस, ये मसाजिद, ये खानकाहें और ये दावत व तबलीग का काम, ये सभी गोया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का अमल है। लड़कों के मुकाबले में लड़कियों की तालीम कहीं ज्यादा जरूरी भी है, इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बजाते खुद खवातीन मुस्तकिल बयान फरमाते थे, मुस्तकिल उनकी तालीम का नज्म करते थे और सहाबियात की हिम्मत अज़ाई भी किया करते थे। इसलिए कुरान पाक में जो लफ्ज आया तलबुल इल्म फरीजा अला कुल्ली मुस्लिम, इसमें मुस्लिमा भी जो है पोशीदा है, मतलब हर मुसलमान के लिए दीन की बुनियादी तालीम का सीखना और उसका हासिल करना फर्ज ऐन की तरह हो गया है। गोया हमें अकाइद को और सीरत को, कुरान पाक की तालीमात को, अहदीस नबवियों को और दीन की बुनियादी तालीम को हासिल करना बहुत ज़रूरी है। लड़कों के मुकाबले में ये लड़कियां जब तालीम हासिल करेंगी तो जाहिर बात है कि इनकी गोद में पलने वाले जो बच्चे होंगे और जो आगे नई नस्ल होगी वो इन्हीं की तरबियत गह से बन बन कर सामने आएंगी। इसलिए खवातीन की तालीम, माँ बहनों की तालीम, बच्चियों के मदारिस की सख्त ज़रूरत है। आज के इस दौर में जहाँ बेहयाई फैलती जा रही है, उरियानियत आम होती जा रही है, जाहिर बात है कि इनकी तालीम और तरबियत पे कितनी ज़्यादा ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने और
औरत की जात ऐसी बनाई है, वो अगर माँ की शक्ल है तो जन्नत उसके कदम के नीचे है। अगर बेटी की तरबियत की है, उसकी अच्छी तालीम की, हदीस शरीफ में आता है कि जिसने एक बेटी की या दो बेटी की या तीन बेटी की अच्छी तालीम और तरबियत की और उनको अच्छा पाला और बड़ा किया और लड़कों लड़कियों के दरमियान कोई फर्क नहीं किया, तो मैं जमानत लेता हूँ कि वो जन्नत में हम दोनों साथ में होंगे। ये मदारिस इसी के लिए कायम किए गए हैं। ये दुनिया की रौनक से दूर होकर माँ बाप ने अपने बच्चियों को इनके हवाले कर दिया है, हवाले कर दिया है। आपको याद नहीं है कि वो बाप जो अपनी बच्ची को छोड़ के जाता है, वो माँ जो जिसकी की जो है नाद नखरे वो पालती है, वो यहाँ क्या खाती है, वो क्या किस तरह जिंदगी गुजार रही है, लेकिन उनका बिलकना देखो, उस बाप का रोना देखो, वो ये नहीं देखता है कि कल मेरी बेटी किस तरह मेरे साथ जो है नाद नखरे की जिंदगी गुजार रही थी, लेकिन वो जाके रोता है, उनके लिए दुआएं करता है। इसलिए ये मदारिस दीनी दीन की हिफाजत के किले हैं। जिस तरह पहाड़ जमीन को थामे हुए हैं, इसी तरह खुदा के अजाब को ये दीनी मदारिस थामे हुए हैं। जहां अल्लाह का उसके रसूल का नाम लिया जाता है, जहां रहमत की दुआएं की जाती हैं, ये अजाबों को दूर करने का जरिया है। इसलिए दीनी मदारिस की जरूरत है ही, मगर लड़कियों की इससे ज्यादा जरूरत है, इसलिए कि इनकी गोदों में नस्लें पलने वाली हैं। ये गोया तालीम और तरबियत गाह है, ये यहाँ से गोया जिस तरह कोई फैक्ट्री होती है जिससे लोग जो है कहना चाहिए कि माल जो है बाजार में आता है, प्रोडक्ट जो है उसका सामने आता है कंपनी का, ये मदारिस हैं। यहाँ की तालीम और तरबियत से गोया नई नस्लें सामने आएंगी। अगर इनकी अच्छी तालीम और तरबियत हो गई तो फिर इनके गोद से पलने वाले जो है वो गयूर और वो गैरतमंद पैदा होते हैं, जो दीन इस्लाम की हिफाजत करने वाले होते हैं। मैं दो तीन मिसाल देके अपनी बात खत्म करूंगा। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिन्होंने एक पूरी तारीख मुरतब की है अज़्म की, तारीख मुरतब की है मुजाहिदे की, तारीख मुरतब की बातिल से मुकाबले के लिए, उनके पीछे किसका हाथ है? उनके पीछे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्त जिगर हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का हाथ है, उनकी तरबियत है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की सिद्क मकाली और उनकी सच्चाई की दास्तान हम सुनते और सुनाते रहते हैं, उनके पीछे किसकी तरबियत है? उनके पीछे तरबियत उनकी माँ की है, उनकी वालदा की है। इसलिए हमें जरूरत आज इस बात की है कि समाज में बुराइयां दूर हों, समाज से बदअखलाकियां दूर हों, समाज से हर तरह से कहना चाहिए कि अखलाकी जो है बुराइयां दूर हों, उसके लिए जरूरत है कि हम इन मदारिस की अहमियत को समझें। आज के दौर के अंदर इसकी कितनी बड़ी अहमियत है, मुबारकबाद के लायक हैं वो माँ बाप जो अपने बच्चियों को उन्होंने यहाँ मदारिस के हवाले किया है, मुबारकबाद हैं वो असातिज़ा और वो मुंतज़िबीन जिन्होंने रात दिन करके इन बच्चियों को पाला पोसा और ये बड़ा किया। आज आपके सामने ये बच्चियाँ जो कभी कुछ नहीं जानती थी, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम, अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारी माँ के पेट से खाली बनाया है, और तो तुम्हारे लिए कान और आँख दिए हैं, ये किसने इनकी तरबियत की है? इतनी अच्छी नातें, इतनी अच्छी जो है तकरीरें, इतनी अच्छी बातें किसने इसे सिखाई है? ये किनकी मेहनतें हैं? ये असातिज़ा की मेहनत है, ये मदरसे के मुंतजीम की मेहनत है। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला से इस मदरसे को हर तरह की खैर व आफियत अता फरमाए, तरक्की अता फरमाए, व मालिन लिल बला।